नमस्कार। Welcome to Paul Dictionary. Subscribe. Wheeze. Wheeze. चाल, सांस की घरघराहट। तो जनाब इन जगहों पे आप wheeze का उपयोग कर सकते हो। तो चलिए जनाब एक उदाहरण का जिक्र कर लेते हैं। He has a slight wheeze in his chest. जनाब यहाँ पे कहा जा रहा है कि उसके सीने में हल्का सा सांस की घरघराहट है। मीन्स उसको सांस लेने में भी तकलीफ हो रहा हो या फिर सांस लेने में हल्का हल्का सा आवाज फील हो रहा हो जो कि फ्रिक्शन क्रिएट कर रहा है, समथिंग लाइक दैट।